न्यूज क्लिक में आपका स्वागत है। हम हैं इस समय ब्राजीलिया में, ब्राजील की राजधानी में। यहाँ पर चल रहा है पीपल्स ब्रिक्स। आज पहला दिन था, यहाँ पर सघन चर्चा हुई किस तरह से इंपीरियलिज्म का जो खतरा है, साम्राज्यवाद का जो खतरा है, उसने किस तरह से लोकतंत्र पर एक सही मायनों में एक चुनौती पेश की है। इसके साथ साथ अर्थव्यवस्था, पर्यावरण, तमाम चीज़ों पर चर्चा हुई। पीपल्स ब्रिक्स में आने का मेरा मकसद ये है कि जो हमने वैश्वीकरण का जो दौर हम देख रहे हैं 3 दशकों से, उसका जो परिणाम, जो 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 वर्किंग क्लास के ऊपर जिस तरह से एक आघात आया है, उसका हम कुछ ऑल्टरनेटिव निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ब्रिक्स के जो फाउंडर मेंबर है, जो 5 बिग कंट्रीज है, उनका अपना इंटरेस्ट तो वही, लेकिन पीपल्स का इंटरेस्ट का भी इम्पोर्टेंस है। सो द आइडिया इज दैट वी कुड ब्रिंग टुगेदर कॉमरेड्स फ्रॉम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस, पीपल्स मूवमेंट्स फ्रॉम ऑल द कंट्रीज दैट आर मेंबर ऑफ द ब्रिक्स। As the people of the world, we want to create an alternative space to imperialism, to capitalism. So this is people's space to make sure that we build the world that we want, a world of equality, a world where justice, equality, respect and dignity becomes the order of the day. That is why we are here, to join other comrades and peoples worldwide to make sure that capitalism does not hijack the will of the people. Brazil is a big country, and the participate of BRICS is very important to against the imperialism, North American imperialism. The coup in Brazil in 2016 was for us very terrible. I think that India is in a very similar situation as Brazil. So I think that the conversation between the two countries, and Brazil and India especially, we are in politically we are very similar nowadays. So I think the conversation between the two countries is very important to overcome these difficulties and the challenges that we are facing inside our own countries and in the external politics. People's BRICS, किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय सॉलिडैरिटी विकसित कर सकता है, इसका जीता जागता नमूना हमें देखने को मिला जब पूरे पीपल्स ब्रिक्स के प्रतिनिधि जा पहुंचे बोलीविया की एम्बेसी के पास। My name is Zoe, I'm from the United States. I work with People's Dispatch. We're currently headed to the Bolivian embassy to denounce the ongoing coup that was led by the right-wing fascist racist forces against the government of Evo Morales. He was forced to resign amid pressure from the military, amid pressure from the violent right-wing opposition. He is now on his way to Mexico. The right wing is continuing the attacks against the working class of Bolivia, against the indigenous people. They're burning indigenous symbols. And so we're going to the embassy to show our solidarity with the Bolivian people and the government of Evo Morales. Alerta, alerta que camina, la espada de Bolívar por América Latina. 11 और 12 नवंबर को पीपल्स ब्रिक्स में, जनता के ब्रिक्स में, 4 सत्रों में बहुत गर्मा गर्म बहस हुई, गर्मा गर्म चर्चा हुई। और चर्चा के जो मूल मुद्दे थे वह यह था कि जो इंपीरियलिज्म का खतरा है वह किस तरह से इन तमाम देशों पर मंडरा रहा है। सो बेसिकली व्हाट वाज प्रॉमिस्ड इन 91 और व्हाट वाज ट्रायंफली प्रॉमिस्ड इन 91 हैज नाउ कंप्लीटली ब्रोकन डाउन। सो द राइज ऑफ द ग्लोबल राइट, Donald Trump, Brexit. So all this, the hollowness of that ideology has been completely exposed. One of the biggest problem is that popular movements are very atomized. They are very split, and there is no common strategy among them. So we'd like to discuss this topic and maybe to suggest some ideas which would help us to have a common struggle. People's BRICS का जो समापन है
वह उतना ही जोरदार रहा, उतना ही शानदार रहा, उतना ही जीवंत रहा जितना कि इसके तमाम जो मुद्दे थे जिस पे इतने चर्चा रही। यहाँ पर एक डिक्लेरेशन लिया गया, यहाँ पर एक घोषणा पत्र जारी हुआ, उस घोषणा पत्र को जो ब्रिक्स आधिकारिक ब्रिक्स हो रहा है जहाँ राष्ट्राध्यक्ष मिल रहे हैं वहाँ पर भेजा गया। इस घोषणा पत्र में साफ साफ कहा गया कि दुनिया तब तक खूबसूरत और अच्छी नहीं हो सकती जब तक जो इंपीरियलिज्म का खतरा है, न्यो लिबरलिज्म का खतरा है, न्यो फासिज्म का खतरा है, इससे सीधे सीधे भिड़ा ना जाए और इसको परास्त ना किया जाए। यह एक सपना ऐसा है जो समाजवाद का सपना है, जो अभी भी जीवंत है, और इसी के जरिए जनता की मुक्ति और जनता की जो आकांक्षाएं हैं उसे पूरा किया जा सकता है। एक नई दुनिया का सपना संभव है, इसे साकार करने का एक तरह से आप कह सकते हैं कि इसे साकार करने की एक प्रतिज्ञा के साथ साथ पीपल्स ब्रिक्स के जो प्रतिनिधि थे वे साथ साथ आए, गाना गाया गया, नारे लगाए गए और एक बात साफ की गई कि अमेरिका सहित तमाम देशों के जो साम्राज्यवादी मंसूबे हैं उनके खिलाफ दुनिया भर में एंटी इंपीरियलिज्म मार्च निकाला जाएगा ताकि जगह जगह लोगों को बताया जा सके कि ये जो खतरा है यह कितना बड़ा है और इससे लड़े बिना हमारी आपकी और सबकी मुक्ति संभव नहीं है। الشهيد واجب والثورة واجب والحرية واجب اشتراكية واجب حق الشهيد واجب والثورة واجب ثورة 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 И смертный бой вести готов. Весь мир Россия мы разрушим до основания, а затем мы наш, мы новый мир построим. Кто был ничем, тот станет всем. Это я. Thank you.